दुबई का एक बिजनेसमैन अपनी 20 करोड़ रुपए की गाड़ी के ऊपर बैठकर केला खा रहा है तूफानी बारिश के बाद, सैलाब के बाद, क्योंकि उसकी गाड़ी चल नहीं सकती। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि 5 करोड़ रुपए की पोर्शे की गाड़ी पानी के अंदर फंसी हुई है। ये वही गाड़ी है जो डक्की भाई ने भी खरीदी थी, बाद में बेच दी, और जो गाड़ी बाबर आजम ने भी खरीदी थी। नाजरीन, ये वही गाड़ी है। ये मॉल जो आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये मॉल दुबई का सबसे बड़ा मॉल समझा जाता है और इस मॉल का शुमार दुनिया के सबसे बड़े मॉल्स में होता है। इस मॉल का नाम है दुबई मॉल। और नाजरीन, इसकी छत टपक पड़ी है और इसके नीचे फ्लोर वाले जितने भी ब्रांड्स हैं उनकी दुकानें कपड़ों से नहीं, पानी से भर गई हैं। ये जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं, इस अपार्टमेंट की कीमत करोड़ों में है। 10-15 करोड़ रुपए का ये अपार्टमेंट है और इस अपार्टमेंट के घर का फर्नीचर हवा में उड़ता चला जा रहा है। ये जो 2 फरारियां आप लोग खड़ी देख रहे हैं पानी के अंदर, इन फरारियों की मालियत 30-40 करोड़ रुपए से ज्यादा है और ये भी पानी के अंदर खड़ी हैं। नाजरीन, इन सब चीजों से ये पता चलता है कि जब अल्लाह की कुदरत कुछ करती है तो फिर पैसा आपके काम नहीं आ सकता। दुबई में अरबों खरबों के जो बंगले थे उनके अंदर पानी घुस गया है। दुबई इस वक्त सैलाब का मंजर पेश कर रहा है। नाजरीन, इतना पानी तो कभी कराची में नहीं आया जितना पानी अब दुबई में आ गया।